मैं अपने 5 रुपए के दोनों सिक्कों को इस संतरे में छुपा देता हूँ और इस संतरे को इस आड़ू में छुपा देता हूँ। इस पर चूना तो लगा दिया, अब इस पर सेम ऑरेंज जैसा कलर कर देता हूँ। लो हो गया। अब इस आड़ू को इस खरबूजे में छुपा देता हूँ और इसके चूना लगाकर इस पर भी सेम खरबूजे के जैसा कलर कर देता हूँ और अब इस खरबूजे को इस तरबूज में छुपा देता हूँ और सूरजमुखी के बीज डालकर सुपर ग्लू से चिपका देता हूँ और इसकी अच्छे से घिसाई करके इस पर भी तरबूज के जैसा हरा कलर कर देता हूँ। लो हो गया। अब मेरे पैसे कोई नहीं ढूंढ पाएगा।